هو المستند على الرسول الدين. يا محترم بھائیو دوستو بزرگو اور گھروں میں سننے والی ماں بہنوں، ایک اہم بات کی طرف توجہ دلانا مقصود ہے. رمضان کا مہینہ قریب الختم ہے اور عید قریب قریب میں آنے والا ہے. اس سے متعلق سنتیں، اس سے متعلق احکام آپ نے جمعہ میں سنے. مجھے خاص طور پر توجہ اس طرف دلانی ہے کہ عید کے دن میں ہم مسلمانوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے. لباس کے اعتبار سے ایک لباس ہے ہمارے مردوں کا، ایک لباس ہے ہماری ماں بہنوں کا، اور ایک لباس ہے ہمارے چھوٹے بچے اور بچیوں کا. دیکھو ہم مسلمان ہیں اور مسلمان کی معنی ہے فرما بردار. لہذا رمضان ہو یا غیر رمضان، خوشی کا موقع ہو یا غمی کا، امیری کا موقع ہو یا غریبی کا، انسان ہر حال میں اللہ کے احکام کو پورا کرے، یہ صحیح معنی میں مسلمان ہے. کے موقع پر مسلمانوں میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ہمارا روزانہ کا لباس ہے، وہ ہمارا روزانہ کا لباس اگر کپنی پاجامہ ہے تو عید کے موقع پر بھی ہمارا اچھا اور عمدہ لباس یہی ہوتا ہے. اور اگر عید کے موقع پر ہمارا لباس شرٹ ہے، ٹی شرٹ ہے، پینٹ ہے وغیرہ ہے، عید کے موقع پر ہمارا ہر نوجوان کا یہ ہوتا ہے کہ وہ عید کی نماز تک کے لیے تو کپنی پاجامے کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن جیسے ہی عید کی نماز ادا ہوئی اس کے بعد فوراً اپنے وہ ہمیشہ کے لباس میں، ٹی شرٹ میں، انسرٹ میں، پینٹ میں آ جاتے ہیں. دیکھو میرے عزیز بھائی اور مسلمان ہیں، ایمان کی حفاظت کے ساتھ ہمیں جنت میں پہنچنا ہے، اور لباس یہ انسان کے لیے علامت اور شعار ہے. ٹھیک ہے آپ شرٹ پینٹ پہنے حدود میں رہتے ہوئے، آپ کی پینٹ چوڑی ہو، ٹخنوں سے اوپر ہو، آپ کا شرٹ ہو ذرا ٹھیکا ڈالا ہو، آدھا نظر نہ آتے ہو، آستین اس کی پوری ہو، ناجائز نہیں ہے. مجھے یہ عرض کرنا ہے کہ ہمارا تمام نوجوان طلبہ کم سے کم عید کے موقع پر یہ طے کرے کہ عید کا پورا دن، چاہے ہم پوری زندگی شرٹ پینٹ پہنتے ہو، لیکن عید کا پورا دن ہم شرعی اور اسلامی لباس میں رہیں گے. لہذا ہم نے اگر کپنی پاجامہ سلوایا ہے، جبہ سلوایا ہے ٹخنوں سے اوپر، بہت اچھا ہے، ہمارا عید کا بھی پورا دن تک اسی لباس میں گزرنا چاہیے. اگر ہم نے نماز کے وقت تک کے لیے اس لباس کو پہنا اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد اس لباس کو نکال دیا تو میرے بھائی عملی طور پر ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مسلمان ہیں، عید کا دن خوشی اور تہوار کا ہے، نماز کی ادائیگی کے لیے ہم نے یہ پہن لیا ہے، ورنہ حقیقت میں ہمیں یہ لباس پسند نہیں ہے. پسندیدہ لباس تو ہمارا وہ ہے جو عید کی نماز کے بعد ہم نے پہنا ہے. لہذا میں اپنے تمام بھائیوں سے درخواست کروں گا اس عید کے موقع پر اور اس طرح ہر عید کے موقع پر اس طرح اہتمام کریں کہ آپ کا عید کے دن کو گزارنے کے لیے کپنی پاجاموں کا، جبوں کا، پاجاموں کا اہتمام ہونا چاہیے. دیکھو آپ نے جمعہ میں سنا عیدین کے لیے نئے کپڑے کا ہونا تو ضروری نہیں، مستحب یہ ہے کہ ہمارے پاس جتنے کپڑے ہیں اس میں جو سب سے اچھے ہو، سب سے عمدہ ہو وہ پہنے. اگر کوئی نئے سلوا لے تو منع بھی نہیں ہے، ہزار روپے کی ماں سے نئے سلوا لے کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ ہمارے پاس جتنے کپڑے ہیں ان میں جو سب
सबसे अच्छा और सबसे उम्दा हो उस कपड़े को हम ईद के मौके पर पहनेंगे। दूसरा लिबास है हमारी माँ बहन बहू बेटियों का। आमतौर पर वो माँ बहनें जो शर्म और हया के साथ घरों में रहती है, मैं उनसे बहुत अदब के साथ आग्रह करूंगा कि जब ईद का मौका आता है या शादी का मौका आता है तो उनका लिबास जो हया और शर्म वाला है वो बदल जाता है। मैं बहुत अदब के साथ बहुत तरदीदी के साथ आगे करूंगा ईद का दिन कि अल्लाह ने हमें खुशी का दिन अता फरमाया है, इनाम का दिन अता फरमाया है, अपनी रजामंदी के आयाम का दिन अता फरमाया है। लिहाजा इस दिन में हमारा लिबास ऐसा होना चाहिए जिससे हमारा पैदा करने वाला खुदा हमें लिबास देने वाला खुदा हमसे राजी रहे। लिहाजा तमाम माँ बहन बहू बेटियों से आग्रह है आपके ईद का दिन का लिबास ऐसा हो जो ढीला डाला हो, मोटे कपड़े का हो। आप घर से अपनी जरूरत से रिश्तेदारों के यहाँ निकले, पर्दों का इंतजाम हो। आमतौर पर माँ बहन बहू बेटियों को देखा जाता है ईद का मौका आता है तो उनके सरों से दुपट्टा निकल जाता है और कुर्ती का ये हाल होता है कि आमतौर पर उसकी आस्तीन आधी होती है, उसके कौमियां उसकी नजर आती है, कलाइयां उसकी नजर आती है। और बार मरतबा तो हमारी माँ बहन बहू बेटियों का लिबास ऐसा होता है कि आधी आस्तीन भी नहीं होती है। और आजकल एक लिबास चला है नेट का, एक कुर्ता पहनना है जिसके अंदर नेट की आस्तीन है, बाई है, तो इस आस्तीन की वजह से पूरा उसका हाथ नजर आता है। बड़ी बड़ी बेटियां माँ बहनें इस लिबास को पहनती हैं और लिबास इतना जब्त अमल पर इतना चुस्त होता है कि हमारी माँ बहन बहू बेटियों का एक एक उड़ को नजर आता है। हदीस में इस सिलसिले में बहुत सख्त वाइद है, रुकर घासिया दिन फिर दुनिया आदिया दिन फिर आखरा और कमाफर आलिम सलातो सलाम। दुनिया में कितनी कपड़े पहनने वाली औरतें ऐसी होगी जो आपके के अंदर नंगी होगी। शर्मा ने इसके बहुत सारे मतलब बयान किए हैं। एक मतलब ये भी बयान किया है, या तो कपड़ा इतना बारीक होगा उसके सर से लेकर पैर छुटा हुआ होगा, लेकिन कपड़ा इतना बारीक होगा कि अंदर का बदन नजर आएगा। जैसे आजकल नेट की आस्तीनें चली हैं, इसमें साफ तौर पर उसका हाथ नजर आता है। हदीस में बतलाया गया कि दुनिया में कपड़ा पहनी हुई होगी लेकिन आखिर में वो नंगी शुमार होगी। तो या तो कपड़ा पूरा है, सर के बाल से लेकर पैर तक पूरा बदन ढका हुआ है, लेकिन कपड़ा इतना बारीक है कि अंदर का बदन नजर आता है। एक मतलब ये भी है कि कपड़ा तो बारीक नहीं है, कपड़ा मोटा है, गाढ़ा है और पूरा है, लेकिन इतना फिटिंग में और इतना चुस्त है कि औरत का एक एक उड़ को नजर आता है। ये इसका सीना है, ये इसका हाथ है, ये इसकी पीठ है, ये इसके पैर है, एक एक उड़ को अच्छी तरीके से जाहिर होता है तंग और चुस्त होने की वजह से। और एक मतलब ये बयान किया गया है कि कपड़ा बारीक भी नहीं होगा, कपड़ा मोटा भी होगा, लेकिन कपड़ा इतना नम होगा कि उसके बदन को पूरी तरह छुपाया नहीं होगा। वही माँ बहनों की आस्तीन है, या तो उसकी पौड़ियां खुली हुई है, या उसके बाजू खुले हुए हैं, या उसका गला खुला हुआ है, या उसके सर पर दुपट्टा नहीं है, इस तरीके से वो लिबास पहनी हुई। मतलब शुरुआत हदीस ने ये भी बयान किया है कि दुनिया में अमल के एतबार से बहुत सारे अमल किए होगी, लेकिन रियाकारी की वजह से आखिरत में बेअमल शुमार होगी। यानी दुनिया में अमल वाली समझी जाएगी, शोहरत और रियाकारी की वजह से आखिरत में नंगी और बेअमल शुमार होगी। मैं अपनी माँ बहन बहू बेटियों से बहुत दर्दे के साथ, बहुत अदब एहतराम के साथ, बहुत एतमाद के साथ याद करूंगा आप अपने लिबास को अपने नौजवान
और बेटियों के लिबास को, अपनी बहनों के लिबास को, अपनी बहुओं के लिबास को जरा देख लिया करे। ईद का लिबास ऐसा तो नहीं है कि बहुत ज्यादा बारीक है या बहुत ज्यादा फिटिंग और चुस्त है या बहुत थोड़ा टूटा सा है कि जिसकी वजह से उसके बदन के आधा नजर आ जाए, बल्कि मैं अपनी माँ बहनों से आग्रह करूंगा इस बात का खास एहतमाम करें कि हमारी हर वो बालिग औरतें, हमारी हर वो बालिग बहू बेटियां और वो औरतें जो करीब बुलूग है कि बालिग नहीं हुई है, मसलन 9 साल 10 साल की उम्र की है जबकि वो घर से बाहर निकलेगी बगैर दुपट्टे के नहीं निकलेगी, सर के बाल या औरत के सदर में शामिल है, औरत के सदर में दादे है, अगर उसने ओढ़नी नहीं होगी और नमाज पढ़ी तो उसकी नमाज नहीं होगी, तो ये उसके सदर में दादे है और सदर का सुबाना हर हाल में उसके लिए जरूरी और फर्ज है, लिहाजा हमारी माँ बाप जो वो बेटियां इस तरह नंगे सर निकलती है बेइंतहा बेहयाई की बात है। तीसरा लिबास हमारे छोटे बच्चे और बच्चियों का है। मैं तो याद करूंगा इस्लामी लिबास की अहमियत को पैदा करने के लिए जिस तरीके से मैंने नौजवानों से याद किया कि ईद का दिन का आपका लिबास कुर्ता पाजामा होना चाहिए, कपड़ी इजार होना चाहिए, हमारे छोटे बच्चों का लिबास भी यही होना चाहिए और ईद का दिन कम से कम इसी लिबास में गुजारे ताकि इस लिबास की उनको अहमियत आए कि ये शरई लिबास है, ये इस्लामी लिबास है। और हमारी छोटी छोटी बच्चियां 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल उम्र की है, मैं माँ बाप से बहुत दर्द दिल से कहूंगा इनके लिबास की तरफ तवज्जो करने की बेइंतहा जरूरत है। हम ऐसा छोटा लिबास पहनाते हैं, ऐसा नंगा धंगा और ऐसा फैशनेबल लिबास पहनाते हैं और हम समझते हैं ये बचपना है, ये छोटापन है। मेरी माँ बहने इन बच्चियों के दिलों में शर्म और हया को पैदा करने का जमाना यही है। अगर इस बचपन में हमने उनके लिए ऐसा कुर्ता ऐसा फ्रॉक तैयार किया जिस फराग की आस्तीन पूरी रात को छुपाने वाली हो और जिस फराग की आस्तीन नेट की न हो और पूरा बदन छुपाने वाली हो और चुस्त न हो, ढीला डाला हो, अगर बचपन से ये लिबास पहनाया तो इस शर्म वाले लिबास के साथ उसके दिल में शर्म हया आएगी। और अगर इस जमाने में ये समझते हुए कि ये छोटे बच्चे हैं, छोटी बच्चियां हैं, अभी क्या होगा और हमने इनको बेहयाई का लिबास पहना दिया, इंतहाई पतला और बारीक लिबास पहना दिया, इंतहाई चुस्त और थोड़ा लिबास पहना दिया, मेरे भाई हमने लिबास नहीं पहनाना, इस लिबास पहनाने के साथ उनके दिलों से शर्म और हया का हमने जनाजा निकाला। और अदब से बहुत एहतराम से आगे करूंगा जरा इस पर हम सोचे कि हम अपनी छोटी छोटी बच्चियों को, हम इन छोटी छोटी लड़कियों को जो 5 साल 6 साल 7 साल है ऐसा लिबास पहनाते हैं तो इस लिबास को पहनाने के साथ हम फैशनेबल नहीं बना रहे हैं, इस लिबास को पहनाने के साथ इस्लामी गैरत का, इस्लामी शर्म और हया का, इस्लामी इज्जत और पाकदामनी का जनाजा निकाल रहे हैं, उनके दिल से शर्म और हया को खत्म कर रहे हैं, उनके दिल में बेहयाई डाल रहे हैं, उनके दिल में बेशर्मी डाल रहे हैं, नंगापन उनके दहन में मिटला रहे हैं। अगर यही हमारा हाल था, आज 5 साल की उम्र में इसने ऐसा लिबास पहना, कल 15 साल की उम्र होगी फिर हम चाहेंगे कि वो अपने बदन को ढाके, कभी वो अपने बदन को नहीं ढाके, इसलिए कि बदन को ढांकने वाली जो चीज शर्म हया थी उस शर्म हया को तो ऐसा लिबास पहना कर हमने खत्म कर दिया। और मेरे भाई जरा गौर फिक्र करने की बात है, मैं अपने भाइयों से आग्रह करूंगा जो बाप है या नौजवान बेटे हैं, आज की बेहयाई का हाल क्या है,
आज की ओरियानियत का हाल क्या है, आज की जीनाकारी का हाल क्या है। आप यकीन मानिए, गौर दंगे की छोड़ पर बहुत बुरी बात आज करता हूँ। हमारा नौजवानों का मजमा हो, इसमें 10-12 नौजवान बैठे हो, मुझे कोई बात नहीं, वो नेकोकार हो या नेकोकार न हो, अगर उनके सामने से एक औरत बेपर्दा अच्छा लिबास पहनकर, चाहे वो अपनी नजर को छुपाए हुए चली जाए, क्या ये 9-10 जवान बच सकते हैं इस बात से कि वो उसको घोर घोर कर न देखे। मैं आपके बारे में नहीं, मैं अपने बारे में कहूँ कि अगर मेरे सामने से जरा जाए तो मैं काबू नहीं पा सकूंगा। हम में से कोई भी नौजवान इस तरीके से काबू नहीं पा सकेगा कि उसके सामने से 10-15-20 नौजवान औरत बर्जर कपड़ के लिबास में, फैशनेबल कपड़े में, फैशनेबल बालों के साथ, मेकअप और लाड़ी के साथ निकले और 8-10 नौजवान बड़े हो, चाहे वो नेक साले हो, वो अपनी नजर को काबू कर सके, अपनी नजर की हिफाजत कर सके, कभी भी ऐसा होना मुश्किल है। क्या मतलब हुआ, क्या नतीजा हुआ? नतीजा ये हुआ कि हमने इन ईद के मौके पर, इन शादियों के मौके पर अपनी बहू बेटियों को, अपनी छोटी और बड़ी बच्चियों को ऐसा बेगैरत का लिबास पहनाकर, ऐसा बेहयाई का लिबास पहनाकर, बेपर्दगी के साथ घर से निकाला, गोया कि हमने जिना की दावत दी कि नौजवान हमारी बहू बेटियों को घोरे, नौजवान हमारी बहू और बदनजरी की फिजा को आम करें। ठंडे दिल से सोचने की जरूरत है, जज्बात में आने की जरूरत नहीं। आज ये काम हम खुद कर रहे हैं। जो शर्म व हया का अदब, जो शर्म व हया का सबक, जो शर्म व हया का माहौल माँ बाप होने के एतबार से, नौजवान भाई बहन होने के एतबार से, कौम के घर के वकील होने के एतबार से, शर्म और हया का जो सबक हमें अपनी माँ बहन बहू बच्चियों को देना था, आज इस बेहयाई के लिबास से गढ़ाई के साथ इस शर्म और हया का जनाजा हम निकाल रहे हैं। और अल्लाह माफ करे, हम नौजवानों की गैरत ऐसी मर चुकी है, ऐसी मर चुकी है, एक ताकतवर बाप है उसकी 20-15 बेटी जरूर तो फैशनेबल लिबास में निकल रही है, एक नौजवान ताकतवर भाई है उसकी बहन निकल रही है, एक नौजवान एक ताकतवर चचा है उसकी भतीजी निकल रही है, एक मामू है उसकी भांजी निकल रही है, और गैरत का जनाजा ऐसा डूबा हुआ है कि हमारी पेशानी पर जो नहीं रहती, हमें कोई अफसोस नहीं होता, वो कोई सदमा नहीं होता इस बात पर कि हमारी इस नौजवान बेटी को फैशनेबल लिबास के साथ हमने अवाशों के लिए आश्कारा कर दिया है, जवानों के लिए तैयार करके उसको सामने कर दिया है, जो जितनी चाहे उससे बदनजरी करे, जो जितनी चाहे अपनी नजर को खराब करे, जो जितना चाहे जिनाकारी की दावत दे, जो जितना चाहे बेहयाई की दावत दे, आज ये चीज हमारे मुस्लिम समाजे में आ रही है और ये लिबास के रास्ते से आ रही है। और हम समझते हैं बच्ची है, छोटी है, इसमें क्या है, बड़े होगी तो बात काबू में आ जाएगी। अगर बचपन में काबू नहीं आएगी तो बचपन तक काबू नहीं आएगा। तो बहुत अदब के साथ, बहुत दर्द दिल के साथ मैं आगे कर रहा हूँ, इसकी तरफ खास तवज्जो करने की जरूरत है। हमारे बड़े भी इसकी तरफ, लेकिन झंडे झगड़ने का मामला नहीं। अपने घरों में जाए, हमारे बड़े चाहे वो माँ बाप हो, हमारे बड़े चाहे वो भाई बहन हो, हमारे बड़े चाहे वो चचा फूफा मामू खाला हो, अपनी बहू बेटियों की सहन शादी करे, उनकी तरबियत करे, उनको मोहब्बत के साथ समझाए, उनके मकाम को बताए कि बेटियां आज के बेहयाई के दौर में तुम्हारी इज्जत और पाकदानी चार दीवारी में है, पर्दे में है, जर तबर लिबास पहनकर घर से बाहर निकलने में तुम्हारी कोई हिफाजत नहीं है, तुम्हारी कोई इज्जत और इज्जत की पाकदानी की गारंटी नहीं है, हर जगह आंखों के दरिंदे, हर जगह बदनिगाही करने वाले दरिंदे तुम्हें फाड़ खाने के लिए तैयार है। तो
खास इसकी तरफ प्रयास तवज्जो देने की कि हम इसकी तरफ मुतवज्जो कर अपने आप को मुतवज्जो करें। और मैं ध्यान करूंगा हमारी बहुत सारी बड़ी बड़ी बहनें जब वो लिबास पहनकर निकलती हैं तो आम तौर पर उनके कपड़े कुर्ते की छाप इतनी बड़ी होती है कि पाजामा उनका बदन उनकी रान अच्छी तरह नजर आती है। इंतहाई बेहयाई की बात है, इंतहाई बेगैरती की बात है, गोया कि बेगैरती की इंतहा हो चुकी है। बेगैरती ने हमारे सर पर पेशाब कर दिया है, हमारी अकलों को खराब कर दिया है, हमें इस तरफ सोचने का भी मौका नहीं। और मैं अपने नौजवान भाइयों से कहूंगा उम्मत की ये बेटियां, उम्मत की ये बहू, उम्मत की ये बच्चियां, ये हमारी बेटियां हैं, हमारी बहनें हैं, हमारी बच्चियां हैं, हम अपनी नजरों की हिफाजत हमारे लिए भी बेइंतहा जरूरी है। अगर हमने अपनी नजरों से अपनी इन बहन बेटियों की हिफाजत की और इन बहन बेटियों को महफूज रखा, मेरे भाई हमने किसी की माँ बहन बहू बेटियों की हिफाजत की तो हमारी माँ बहन बहू बेटियों की भी हिफाजत की जाएगी। और अगर हमने किसी की बहन बहू बेटियों पर बदनिगाही की, गलत नजर उठाई, याद रखना इस मुआशरे में फिर हमारी बहू बेटियों का भी महफूज रहना मुश्किल हो जाएगा। जैसी करनी वैसी भरनी, न माने तो कर दे। बस आज का यही सबक है, अल्लाह करे कि हमारा नौजवान, हमारा बड़ी, हमारी माए, हमारी बहने, हमारे माशरे का एक एक पल इस बात की तरफ तवज्जो करे। और इसके साथ साथ ये भी आदत करूंगा कि फिर नौजवानों से आदत करूंगा कि देखो अपनी माँ बहन बहू बेटियों को इज्जत और इज्जत में रखे, बागदानी में रखे, अपने घरों में रखे। इंशाअल्लाह उसी बात करार दी जाएगी। अल्लाह ताला ने जो बातें कहलवाई, अल्लाह ताला अल्लाह ताला जान हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन व तआला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه ومداد كلماته اللهم لا عزيزنا عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم صل على محمد كلما ذكر الذاكرون وصل على محمد كلما غفل اليك الغافلون ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين فإنك تعلم خائنة العين وغلظة الصدور اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين إلهي هماري आपने बहुत सारी मेहनतें इसमें काफी मेहनत हमारी औलाद की तरबियत की हमें तौफीक अता फरमाइए। इस औलाद की बेहतरीन तालीम और तरबियत का इस्तेमाल हमें नसीब फरमाइए। हमारे बच्चों में, हमारी बच्चियों में इस्लामी गैरत जिंदा हो, इस्लामी हया पैदा हो, इज्जत और इज्जत और पाकदानी उनमें आए, इस्लामी तरबियत को शर्म और हया उनके दिलों में रचे। अल्लाह इसकी तरकीब और इसकी तरबियत हमें समझा दीजिए। अल्लाह हमें खुद नेक बना दीजिए और इन बच्चों और बच्चियों की बेहतरीन तरबियत हमारे हाथों से करा दीजिए। अल्लाह हम बेगैरत बन चुके हैं, अल्लाह हमारी माँ बहन बहू बेटियों की किस्मत लूटी जा रही है, पर लूटी जा रही है, हिफाजत क्या जरूरी हो चुकी है। ऐसे मौके पर असबाब हमने ऐसे अख्तियार किए जो इज्जत लूटने वाले के लिए मुईन और मददगार है, जो इज्जत रेजी करने वालों के लिए मुईन और मददगार है। शर्म और हया का दस्त इस जमाने में देना है, इस जमाने की कदर की तौफीक अता फरमाइए। लिबास के सिलसिले में मुस्लिम मुआशरा के इंतहा पर पहुंच चुका।
होता है, ऐसा बहु बेटियों का लिहाज देकर ऐसा दैर से आपकी जमीन पर गिर पड़ता है, शर्म और हया से नजर झुक जाती है, ऐसा शर्म और हया बिल्कुल खत्म हो चुकी है, बेहयाई आम हो चुकी है, बेपर्दगी आम हो चुकी है, इज्जत और इस्मत और पाकदामनी दारदार हो चुकी है, इसके नतीजे में सिनाकारी आम हो चुकी है, सिना के दरवाजे खुल चुके हैं, ऐसा इज्जत और इस्मत का सौदा हो रहा है, ऐसा माल के बल बोते पर, हुस्न जमाल के बल बोते पर, ऐसा मनसब के बल बोते पर, और अपने सौदा कर रही है, ऐसा युवा आपके शर्म और हया का जेवर बनाया था, शर्म और हया का बेहतर बनाया था, ऐसा दोबारा ये मकाम क्या था, पाकदामनी नसीब फरमा, शर्म और हया नसीब फरमा, ऐसा माँ बहनों ने भी शर्म और हया नसीब फरमा, उनकी गोद में पलने वाली औलादों ने भी शर्म और हया नसीब फरमा, ऐसा शर्म और हया को आम फरमा दे, ऐसा सहाफत का दौर था, ऐसा मर्द मर्द औरतें तो औरतें मर्द भी शर्म और हया करते थे, सही हाल है, मर्दों ने तो अपनी शर्म और हया को खत्म कर दिया, और क्या है इसको खत्म कर रही है, ऐसा आप माँ से आपकी तरफ करते हैं, हम सलामत की तरफ करते हैं, ऐसा एक एक दूसरे माँ बहन के दिलों में शर्म हया आता फरमा, बार दामन नसीब फरमा, इज्जत नसीब फरमा, इज्जत नसीब फरमा, ऐसा एक एक इंसान को अपने अपने मुआशरे की खवातीन की इज्जत और इज्जत की हिफाजत के लिए मुहाफिज बना दे, ऐसा आज हम ही ऐसा इज्जत को लूटने वाले बन चुके हैं, इज्जत को खराब करने वाले बन चुके हैं, ऐसा इज्जत को ताजा करने वाले बन चुके हैं, ऐसा हमारे हाथ हमारी माँ बहनों की इज्जत की धज्जियां हो रही है, ऐसा हमारे हाथ हमारे हमारे मुआशरे की खवातीन की इज्जत नीलाम हो रही है, ऐसा इज्जत में आप ही से हमारी हिफाजत फरमा, ऐसा आज अगर हमारे हाथों कौम की ऐसा बेटियों की इज्जत दारदार हुई, इस वक्त करीब है जिकर हमारे घर की औरतों की इज्जत हमारे हाथ से नीलाम हो, ऐसा इस पूरे दिन के आने से पहले हमें हिदायत नसीब फरमा, इस पूरे दिन के आने से पहले हमें وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين برحمتك يا ارحم الراحمين